मुझे जो बोलना था मैं बोल चुकी हूँ ना तुमसे, फिर ये सब क्यों कर रहे हो तुम? तुम कहोगी चले जाओ तो मैं ऐसे ही चला जाऊंगा क्या? 6 साल के प्यार के लिए 60 साल तक तेरा टॉर्चर नहीं सह सकती। अच्छा, तो मैं टॉर्चर हूँ क्या? हाँ? मैं टॉर्चर हूँ क्या? क्या कहते हैं? फिर मुझे यहाँ क्यों बुलाया तूने? हाँ? तेरी जो अय्याशी चल रही है वो देखने के लिए? तुम्हारे दिल में जो कुछ भी बाकी है ना, उसे खत्म कर दो।